الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا وقائدنا ورحيمنا وكريمنا وروفنا وتبيبنا وتبيب قلوبنا وإمامنا وإمام الأنبياء وسيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله المجتبى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يجدك يتيما فآوى صدق الله وصدقنا رسوله النبي الصادق الوعد الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إمام الأنبياء حبيب الكبرياء امام الانبیاء آئے حبیب کبریا آئے مبارک ہو زمانے کو محمد مصطفیٰ آئے سرور قلب جا آئے سراپا نوائے بے نوا آئے مبارک ہو زمانے کو محمد مصطفیٰ آئے میرے آقا کی آمد پر یہ عالم جگمگا اٹھا میرے آقا کی آمد
زمین بھی جھوم اٹھی تھی, زمانہ مسکرا اٹھا, فضا پر وجد سا تھا, آسمان بھی تم تما اٹھا, ستارے ٹوٹ کر قدموں پہ ہونے کو فدا آئے, مبارک ہو زمانے کو محمد مصطفیٰ آئے. ہزاروں سال تجھ پر اے مدینہ میں فدا ہوگا, جو بس چلتا تو مر کر بھی نہ تجھ سے میں جدا ہوتا. سارے حضرات محبت کے ساتھ باواز بلند عبادت کی نیت کے ساتھ نماز والا درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما حمید مجید. میرے واجب الاحترام دوستو اور بزرگو, قاری القراء استاذ القراء حضرت قاری وسیم احمد صاحب دامت فیوزہم کے حکم پر حاضری ہوئی, اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ وہ سالانہ یہ محفل ذکر خاتم الانبیاء منعقد کرتے ہیں, آپ حضرات کی اور ہماری ملاقات کروا دیتے ہیں. اس زمانے کے اندر یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی سعادت ہے. یہ چونکہ ربیع الاول شریف کا مہینہ ہے اور اس کے آخری دن ہے, اس حوالے سے میں انشاءاللہ چند باتیں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی بچپن کے حوالے سے عرض کروں گا. آپ حضرات توجہ فرمائیں گے, میں نے ایک آیت نے مبارکہ تلاوت کی ہے کہ الم یجد کا یتیما فآوا. اللہ فرماتے ہیں کہ محبوب آپ تو یتیم تھے, پھر ہم نے آپ کو ٹھکانہ عطا فرمایا. یعنی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے ابا چلے گئے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 6 سال کی, اما چلی گئی. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 8 سال کی ہے, دادا چلے گئے. تو اس سے معلوم ہوا کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پرورش ہے, جو تربیت ہے, یہ براہ راست اللہ نے فرمائی ہے. بہت سارے واقعات ہیں بچپن کے. الم یجدک یتیما فآوا, وہ یتیم جس کو اللہ نے یتیم پیدا کیا, آپ کی آمد سے پہلے باپ چلے گئے اور ابھی 6 سال کی عمر ہے, اماں چلی گئی. اللہ اکبر, اللہ پاک نے بچپن کے اندر بھی کتنی برکتیں عطا فرما دی تھی, بچپن کے اندر بھی کتنی انعامات سے نواز دیا تھا. اماں آمنہ فرماتی ہیں کہ میں کبھی کبھی اپنے بیٹے محمد کو جھولا جھولا رہی ہوتی تھی, مجھے کوئی کام پڑتا, میں کام کے لیے چلی جاتی, میں کام کر کے واپس آ جاتی, ابھی بھی جھولا اسی طرح ہل رہا ہوتا تھا. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ,
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ हाँ, जब मेरी वालदा मोहतरमा किसी काम के लिए चली जाती तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों की ड्यूटी लगाते, फरिश्ते मेरा झूला झुलाया करते थे। अल्लाह हू अकबर, वो पैगंबर जिनको बचपन के अंदर अल्लाह ने ये मकाम अता फरमाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गरामी, मेरे आका बचपन में चांद से खेला करते थे, मेरे आका बचपन में चांद की तरफ इशारा करते, बचपन में अभी चांद की तरफ इशारा होता वो चांद डगमगाने लग जाता। अल्लाह हू अकबर। लेकिन मकाम ये है, इम्तिहान ये है कि इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी 6 साल की उम्र है, बाप तो पहले ही चले गए, 6 साल की उम्र है, अम्मा से इतनी मोहब्बत है, अम्मा इतनी प्यार करती है और अम्मा से इतनी मोहब्बत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी अम्मा लेके गई अपने ननिहाल को मिलाने के लिए मदीना मुनव्वरा के अंदर। वापसी पर मैं लंबा पूरा मौकूफ किस्सा बयान नहीं करना चाहता। वापसी पर हजरत उम्मे ऐमन एक खादमा है, एक नुकरानी है, एक बांदी है, वो साथ है, हजरत अम्मा आमना है, इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बेटे इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दादा अकदस थे ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब, उनसे बड़ी मोहब्बत थी। ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब हुजूर को थोड़े से दिन भी जुदा नहीं करना चाहते थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ रखते थे। किताबों के अंदर लिखा है कि अल्लाह पाक ने ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब को बहुत बड़ा मकाम अता फरमाया था, लोगों के फैसले करते थे, मक्का मुकरमा बैतुल्ला शरीफ के वो वाली थे, बाहर के जितने वफूद आते वो उनसे मुलाकात करते, जितने मामलात होते वो हल करते, वो जिस जगह बैठते थे, जिस जगह उनके बैठने की जगह एक किस्म का तख्त लगता था, वहां उनके किसी बेटे को भी जुर्रत नहीं थी कि उनके साथ बैठता, उनके किसी बेटे को भी जुर्रत नहीं थी कि उनके सामने उनके बराबर में बैठता। अल्लाह हू अकबर। लेकिन फरमाया इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी छोटी उम्र है, बचपन की उम्र है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी तशरीफ लाते मजलिस के अंदर ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब खड़े हो जाते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ मिंबर के ऊपर तख्त के ऊपर बिठाया करते। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस जाने लगते तो वो फिर खड़े हो जाते अदब और एहतराम के अंदर, 6-7 साल का उम्र का बच्चा, उनका एहतराम इतना। और ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब बहुत बड़े सरदार कुरैश के, फरमाया वहां अरब के जितने सरदार थे, जितने अरब के कबीले थे, उन सब में से मुअज्जज, उन सब में से बेहतरीन, उन सब में से बड़े सरदार, उन सब में के फैसले करने वाले, उन सब में जाहो जलाल वाले हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब थे। लेकिन जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस जाने लगते वो फिर खड़े हो जाते। किसी ने पूछा, ओ ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब, आप इतने बड़े सरदार हो, आप कोई बड़ा से बड़ा आदमी आए, कोई बड़ा से बड़ा वफद मिलने के लिए आए, आप उसके एहतराम के लिए खड़े नहीं होते। लेकिन हमने देखा कि यह आपका बच्चा जब आता है आप उनके एहतराम में खड़े हो जाते हैं, जब ये वापस जाने लगता है आप इनके एहतराम में फिर भी खड़े हो जाते हैं, आप इनको अपने साथ तख्त के ऊपर बिठाते हैं। ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, लोगों तुम्हें क्या पता, अल्लाह पाक ने मेरे इस बच्चे को जो मकाम अता फरमाया, फरमाया जब ये मेरा बच्चा आता है मुझे इसके साथ एक नूर नजर आता है, उस नूर का ताल्लुक मुझे आसमान तक नजर आता है और मैं ऐसे ही बिला इरादा इनके एहतराम के लिए खड़ा हो जाता हूँ, जब ये जाने लगते हैं मैं फिर भी इनके एहतराम में खड़ा हो जाता हूँ, मुस्तकबिल के अंदर दुनिया देखेगी मेरे इस बेटे को अल्लाह ने बड़ा मकाम अता फरमाना है। सुभान अल्लाह, ऐसा गई अपने। तो हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब, फरमाया ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब उस वक्त एक रिवायत के मुताबिक उनकी उम्र मुबारक 118 साल, एक रिवायत के मुताबिक उनकी उम्र मुबारक 138 साल, बहरहाल इतना तैराना साली के अंदर अपने पोते से इतनी मोहब्बत, इतनी प्यार कि ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब जब इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी वालदा लेके गई मदीना मुनव्वरा अपने बेटे की तरफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलवाने के लिए, वो हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब रोजाना बाहर जाकर मक्का मुकरमा पहाड़ की चोटी के ऊपर खड़े होकर अपने बेटे का इंतजार करते थे कि कब मेरा बेटा वापस आएगा। लेकिन अल्लाह का निजाम है, इसी रास्ते के अंदर वापसी के ऊपर मकाम अबवा जिन
जिन लोगों ने हज और उमरे का सफर किया है उनको मालूम है मकाम अबवा मक्का और मदीना के दरमियान के अंदर है। जब वहां पहुंचे हजरत आमना की तबीयत खराब है, बल्कि उलमा ने लिखा है उनको अटैक हुआ जिसको हम हार्ट अटैक कहते हैं, उनको अटैक आया। उनको पता चल गया कि अब मेरे जिंदगी का बचना मुश्किल है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ बैठे हैं, बचपन की उम्र है, 6 साल की उम्र है, अपनी अम्मा का सर दबा रही हैं, बार बार कह रही हैं अल्लाहु अकबर। अम्मा को भी अंदाजा हो गया कि अब शायद मेरा बचना मुश्किल है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यूं सीने तर से लगाया, लगाने के बाद हजरत मौलाना इदरीस कांदरी रहमतुल्लाह अलैह ने वहां अरबी के अंदर बड़े अजीब जुमले लिखे हैं, फरमाया हर नई चीज को पुराना होना है, हर जिंदा को मुर्दा होना है। अल्लाहु अकबर। फरमाने लगी बेटा मैंने पाक और ताहिर बच्चे को जन्म दिया है, मेरा नाम और मेरा तज़किरा हमेशा बाकी रहेगा। ये अल्फाज कहते हुए वो अल्लाह को प्यारी हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊपर बैठे हैं, 6 साल की उम्र ही क्या होती है, 6 साल की उम्र है, अब्बा को तो देखा नहीं, अब्बा को आने से पहले अल्लाह ने उठा लिया। अब 6 साल की उम्र, साथ में एक नुकरानी है, एक खादमा है, एक बांदी है। अल्लाहु अकबर। उनकी तदफीन का इंतजाम किया गया। जब तदफीन का इंतजाम किया गया उसके बाद उम्मे ऐमन इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर गई। ये जो मकाम अबवा हजरत अम्मा आमना की कब्र मुबारक है, ये थोड़ी सी ऊंची है, ऊंची मकाम के ऊपर जब नीचे लेके आई, पीछे उम्मे ऐमन ने मुड़ के देखा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद नहीं, वो बच्चा मौजूद नहीं। वो दोबारा दौड़ के गई, दौड़ के जाके देखा, उलमा ने लिखा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अम्मा की कब्र को यूं लिपटे हुए और हजारों कतार आंखों से आंसू रोकर कह रहे हैं अम्मा तुझे तो पता था तेरे बगैर मेरा दुनिया में और कोई नहीं, फिर भी मुझे छोड़ के चली गई। इसीलिए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, फरमाया काश आज मेरी अम्मा आमना जिंदा होती, मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह ईशा की नमाज शुरू करता, अल्लाहु अकबर कहता, मैं कुरान की तिलावत शुरू करता, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। फरमाया मेरी अम्मा मुझे भी बुलाती, बेटा मोहम्मद मैं अपनी नमाज को मोखर कर देता, मैं अपनी नमाज को छोड़ के फौरन जी करके अपनी अम्मा के पास चला जाता। अल्लाहु अकबर। इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज के लिए तशरीफ लाने लगे, 40-50 हजार साहबा साथ हैं। जब मकाम अबवा पे पहुंचे, मकाम अबवा के ऊपर आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ऊँटनी की मुहार दूसरी तरफ मोड़ दी, साहबा भी पीछे पीछे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अम्मा की कब्र मुबारक पर तशरीफ ले गए। उलमा ने लिखा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं करके यूं कब्र मुबारक के ऊपर अपनी अम्मा के सरहाने बैठ गए, आंखों से आंसू जारी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे हैं और अल्लाहु अकबर। उलमा ने लिखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो रात वहीं गुजार दी। लोगों अपने मां बाप की कदर कर लो। नौजवानों से खास कर कहता हूं, अल्लाह का वास्ता है आज की ये जो दुनिया है तो मोबाइल के अंदर इतना मुस्तगरक है, तुझे पता नहीं मेरे बाप को क्या तकलीफ है, तुझे पता नहीं मेरी अम्मा को क्या तकलीफ है, तुझे पता नहीं मेरी अम्मा क्या चाहती है, तुझे पता नहीं मेरा अबू क्या चाहता है। अरे ये वो माँ बाप है, ये तेरी माँ तो वो है जिसने 9 महीने तुझे बड़ी मुश्किल से पेट के अंदर रखा, तो बाहर आया, तुझे अपने खूने जिगर देकर तेरी तरबियत की, तेरी परवरिश की। तेरे बाप को देख, कभी सर्दी के अंदर कभी गर्मी के अंदर उसने काम किया, कभी मजदूरी की, कभी लोगों के ताने सुने, कभी लोगों के बातें सुनी। अल्लाहु अकबर, तेरी परवरिश के अंदर कोई कमी नहीं आने दी। आज तू उनको कहता है कि तुमने मेरे लिए किया ही क्या है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया या रसूलल्लाह क़यामत कब आएगी, अल्लाह जानता है, या रसूलल्लाह कोई निशानी।
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बेटियां अपनी मां को जलील करने लग जाए समझो क़यामत आ गई। मेरे सामने कई ऐसे घर हैं, नौजवान बच्चियां मां को कहती हैं कुत्ती भौंकना, मां बाप ने रिश्ता कर दिया तो कहते हैं तुम्हें रिश्ते का हक किसने दिया, मेरे कोई जज्बात नहीं, मेरा कोई दिल नहीं, मेरी कोई बात नहीं। नौजवानों, खुदा का वास्ता है, जिनके ये सफेद बालों वाले, सफेद बाल जिनके मौजूद हैं, वालिदैन उनकी कदर कर लो, उनके पांव दबा लो, अल्लाह की कसम अपने माँ और बाप के पांव दबा कर दुआएं ले लो, तुम्हें किसी पीर और फकीर के पास जाने की जरूरत ही नहीं है। यही सबसे बड़े तेरे पीर है। अगर तेरा कोई मसला है मैं गारंटी से कहता हूं जाकर माँ के पांव दबा, पांच मिनट माँ के पांव दबाने के बाद, अपने बाप के पांव दबाने के बाद हाथ जोड़ से उनके दरख्वास्त कर दो, अम्मा जान मेरे लिए दुआ कर दो, मेरी ये परेशानी है। मैं कसम उठा के कहता हूं अगर तेरी माँ ने तेरे लिए दुआ के लिए हाथ उठा दे, अल्लाह उस सफेद बालों वाली की दुआ को वापस नहीं मोड़ेगा, तेरी परेशानी को खत्म फरमा देगा। आज तुझे अपने बच्चों की फिक्र है, अपने घरवाली की फिक्र है, तुझे अपने उनके रोजी का फिक्र है, कभी मां और बाप की तरफ चल के जाके तो देख वो किस हाल के अंदर है। खैर मेरा ये मौजू नहीं, मैं अर्ज कर रहा था इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 साल की उम्र है, हजरत उम्मे अमन साथ हैं, अल्लाहु अकबर। फिर वो गई हजरत उम्मे अमन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाकर लेके आई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी। 2 दिन का सफर था, 2 दिन के सफर के अंदर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोना बंद नहीं हुआ, आंखों से आंसू रमा थे। वहां पहुंचे, दादा हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब इंतजार के अंदर है, दूर से देखा कि एक बच्चा है एक औरत है, करीब आए पता चला कि आमना तो है नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाकर अपने दादा के गले लगे, आंखों से आंसू जारी है। हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया उम्मे अमन को, उम्मे अमन है मेरे बच्चे मोहम्मद का ख्याल करना। हुजूर फरमाते थे कि मेरी अम्मा आमना के बाद उम्मे अमन ने मेरी मां की तरह परवरिश की है, ये मेरी मां। तो ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब ने भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश के अंदर कोई कमी नहीं छोड़ी। अलम यजिद का यतीमन फआबा, अल्लाहु अकबर, दुर्रे यतीम पैदा हुए, अम्मा भी चली गई। अब ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब बड़ा ख्याल करते थे, हबशा की तरफ सफर किया, तिजारती सफर उनके रहते थे। शायर नजाशी बादशाह जो जिसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका गैबाना नमाज जनाजा भी अदा फरमाई। इनसे पहले जो बादशाह था उसके दरबार में हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब पहुंचे, वो भी बहुत बड़ी किताबों का आलम, तौरात ज़बूर इंजील का आलम। उसने बाकी काफले को देखकर ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब को जब देखा वो उनके इस्तकबाल में खड़ा हो गया, उनके एहतराम के लिए खड़ा हो गया। जब वो उनके एहतराम के लिए खड़ा हुआ, आकर उनको अपने साथ तख्त के ऊपर बिठाया, बिठा के कहने लगा अगर मुझे कोई मुगालता नहीं लगता तो ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब आप वो हस्ती हैं कि आपकी नस्ल से एक बच्चा पैदा होगा, आपकी नस्ल से आएगा, आने से पहले उनके वालिद वफात पा जाएंगे। और क्या फरमाने लगे, क्या 6 साल की उम्र में उनकी वालदा का इंतकाल हो जाएगा और वह आखिरी नबी इमाम अलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे। अल्लाह ने उनको बहुत बड़ा मकाम अता फरमाना है, उनके ऊपर परेशानियां भी आएगी। ऐ काश जब वो ऐलान नबूवत करे तो मैं उस वक्त मौजूद होता तो मुझे अगर मुगालता नहीं लगता, ये अलामत हैं उस बच्चे की, ये निशानियां हैं, वो आपकी नस्ल से अल्लाह ने पैदा करना है। तो हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब
कहने लगे, ओ शाह नजाशी आपने ठीक कहा, अभी ये नहीं कि वो बच्चा आने वाला है, वो मेरा बेटा अल्लाह ने मुझे दे दिया, वो मेरा बेटा उनके वालिद हजरत अब्दुल्ला अल्लाह को प्यारा हो चुके, वो 6 साल की उम्र के थे, अम्मा का साया भी सर से अल्लाह ने उठा लिया, अब वो बच्चा मेरे साथ है, अब वो बच्चा मेरे पास है। तो वो कहने लगा, शाह नजाशी हमारी किताबों के अंदर तो ये है कि जब वो ऐलान नबूवत करेंगे शायद आप भी मौजूद नहीं होंगे, काश अगर मैं भी उस वक्त होता, आप भी उस वक्त होते, तो मैं उनका कलमा पढ़ता और उनका मुकम्मल साथ देता। अल्लाहु अकबर। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के वाकियात हैं। अभी उम्र 7-8 साल की है, अभी उम्र है वो गुजरी किया है, तो इतनी बड़ी अलामत, इतनी बड़ी निशानियाँ, जो लोग देखने वाले होते हैं, जो लोग पहचानने वाले होते हैं, वो एक एक चीज को देखकर पहचान लेते हैं। इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन सो रहे थे, आराम फरमा रहे थे, एक कबीला मुदरिक का एक आदमी जो काहिन मशहूर थे, वो लोगों को चेहरा शनास मशहूर थे, चेहरे को देखकर वो पहचान लिया करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे हैं, सोते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पांव मुबारक देखा, पांव मुबारक देख के कहने लगा, ये बच्चा कौन है? ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया, ये मेरे बेटे अब्दुल्ला का बेटा है, ये मेरा पोता मोहम्मद है। उसने कहा, आपने तवज्जो फरमाई, इनके जो पांव मुबारक हैं वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जो मकाम इब्राहिम बैतुल्ला शरीफ के अंदर पत्थर मौजूद है, उसके ऊपर जो पांव का निशान है, उस पांव को आप देखें, इस पांव को आप देखें, इनके पांव की मुशाबियत है, वो भी अल्लाह के नबी, ये भी अल्लाह के नबी, और मुझे लगता है ये भी उनकी नस्ल से। और कहने लगा, वो भी अल्लाह के नबी, उन्होंने बैतुल्ला शरीफ बनाकर अल्लाह से जिसके लिए दुआ मांगी थी, रब्बना वबास, रब्बना वबास, रब्बना वबास फीम रसूला। वो कहने लगा कि वो यही बच्चा है जिस जो रब्बना वबास का मिसाक बन के जिसको अल्लाह ने यहां भेजा है। और एक बात याद रखें, हम मिल्लत इब्राहिम है, और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये भी दुआ मांगी थी, व मिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतन। और जो दूसरे हैं ना, जो दूसरी मिल्लत से हैं, बहुत सारे इश्तिहारात में आप देखो, कोई मिल्लत जाफरिया, कोई कौन सी जाफरिया, कोई कौन सी मिल्लत का, जो मिल्लत इब्राहिम का नहीं है उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, वो क़यामत वाले दिन शायद इस उम्मत में से नहीं उठाया जाएगा। हम मिल्लत इब्राहिम है। खैर, मैं अर्ज कर रहा था, आखिरी एक बात अर्ज करता हूँ, हज़रत मुस्तफा भी तशरीफ लाए, मैं अपनी बात को समेटना चाहता हूँ। अलम यजीद का यतीमन फ़ावा, अल्लाह ने दुर्रे यतीम पैदा किया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दादा ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब की परवरिश में, अल्लाहु अकबर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों मुबारक में दर्द उठा, पानी जारी हो गया, आंखें मुबारक लाल हो गई, इलाज भी कराया, तो किसी ने मशवरा दे दिया कि आप इलाज भी कराएं, जिस तरह हमारे यहाँ कहते हैं कुछ दवा कुछ दुआ, कि आपने इलाज तो किया, दवा तो कर ली, फुला अल्लाह वाले फुला जगह मौजूद हैं, वो बहुत बड़े राहिब भी हैं, बहुत बड़े आलिम भी हैं, बहुत बड़े अल्लाह वाले भी हैं, आप अपने बच्चे को वहाँ लेके जाए, उनके पास लेके जाए, वो उनसे दुआ कराए, वो इनके लिए दुआ कर देंगे, तुम अल्लाह पाक इनकी आंखों को शिफा अता फरमा देंगे। हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब लेकर उस अल्लाह वाले के दरवाजे पे पहुंचे, इमाम अंबिया साथ हैं, दरवाजे पे दस्तक दी, अल्लाह वाला इबादत के अंदर मसरूफ, दरवाजा नहीं खुला, दूसरी दफा दस्तक दी, दरवाजा नहीं खुला, तीसरी दफा दस्तक दी, वो राहिब वो अल्लाह वाला जब आया तो वो कहता है कि जब तीसरी मरतबा दस्तक हुई, मैं अपनी इबादत में मसरूफ था, मुझे पता चला कि जमीन के अंदर जलजला आ गया, एक खौफनाक आंधी मेरी तरफ आई, तो मैं डर गया, मुझे अंदाजा हो गया कि अब मैं बाहर जाऊं, कोई बहुत बड़ी हस्ती लगता है मेरे दरवाजे पे आई है। कि जब बाहर निकला वो राहिब, उसने देखा कि एक बुजुर्ग बड़ा खूबसूरत चेहरे वाला, लेकिन उनके साथ जो बच्चा मौजूद है उसके हुस्न जमाल की तो मिसाल भी कोई नहीं है, क्योंकि शायर ने भी कहा, मोहम्मद का हुस्न जमाल अल्लाह अल्लाह।
उस अल्लाह वाले ने देखा कि जो बच्चा है ये तो इतनी हसीन और जमील है, ऐसा हसीन और जमील बच्चा मैंने आज तक नहीं देखा, दुनिया में इसकी मिसाल मिलना मुश्किल है। उसने गौर से देखा, बड़ी तवज्जो से देखा, तवज्जो से देखने के बाद पूछा हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब से, हाँ जी कैसे है ना हुआ? उन्होंने कहा जी मेरा बेटा, मेरे बेटे की आंखों में तकलीफ है, आपसे दुआ कराने के लिए आए हैं। अल्लाहू अकबर। तो उसने कहा जहां तक मेरा इल्म कहता है ये बच्चा आपका बेटा नहीं हो सकता। उन्होंने कहा जी बिल्कुल ठीक कहा आपने, ये बच्चा मेरे बेटे अब्दुल्ला का है, ये मेरा पोता है। उसने अंदर बुलाया, कहने लगे ओ अब्दुल मुत्तलिब, इतनी बड़ी हस्ती को मेरे दरवाजे पे कैसे लेके आए? मुझे हुक्म किया होता मैं खुद चल के इनके दरे दौलत पे चल के जाता। उसने कहा किताबें खोली, किताबें भी देखता गया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक को चूमता, किताब देखता, मोहर नबूवत को चूमा, किताब देखा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म को चूमा। तो हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब देखते गए, अल्लाहू अकबर। तो उसने कहा इनका इलाज मैं तो नहीं कर सकता, मेरे पास तो इनका इलाज नहीं, इतनी बड़ी हस्ती के लिए मैं क्या दुआ कर सकता हूँ, आपको एक तरीका बताता हूँ। हाँ बताइए तरीका। उन्होंने कहा इनकी अपनी लुआब मुबारक ये निकाल कर इनकी आंखों में लगाए, अल्लाह पाक अभी शिफा अता फरमा देंगे, क्योंकि ये वो लुआब मुबारक है। आगे चलकर ये लुआब सैयदना अबू बकर सिद्दीक की एड़ी पे लगेगी, अल्लाह पाक सांप के जहर का असर खत्म कर देंगे। ये लुआब मुबारक अगर हजरत अली अल मुर्तजा की आंखों में लगेगी, अल्लाह पाक आपकी तकलीफ को दूर कर देंगे। ये लुआब सहाबी रसूल के कटे हुए बाजू पे लगेगी, अल्लाह पाक बाजू को जोड़ देंगे। ये लुआब मुबारक खारे पानी में जाएगी, अल्लाह पाक उस कुएं के पानी को मीठा कर देंगे। ये लुआब मुबारक तीन आदमियों के खाने के अंदर जाएगी, अल्लाह 300 आदमियों के खाना पूरा फरमा देंगे। ये तो वो लुआब है। तो हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लुआब मुबारक को निकाल कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों मुबारक में लगाया, तो अल्लाह पाक ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों मुबारक को शिफा अता फरमा दी। जिंदगी बाकी, इंशाल्लाह मुलाकात बाकी। वाखिरु दावना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।